12 हफ्तों बाद शहर लौट रहे हो। आज तुम्हारी पसंद की सफेद चिकनकारी कुर्ती पहनी है। मोगरे के फूलों को अपने जूड़े में सजा रही हूँ। गुलाबों का गुलदस्ता बेताब हुआ जा रहा है तुम्हारे स्वागत के लिए। मुझे एयरपोर्ट पर देखकर तुम्हें यकीन ही नहीं होगा कि मैं वहां खड़ी हूं। तुम दौड़ कर आओगे मेरे पास पर गले नहीं लगाओगे, बस मुस्कुराओगे। जैसे ही हम काली पीली टैक्सी में बैठेंगे, सफर के साथ शुरू हो जाएंगी हमारी कभी ना खत्म होने वाली बातें। इतने दिनों से जी भर के कहां बात कर पाए थे हम दोनों। फिर एक बड़ी अजीब बात होगी, सिर्फ तुम्हारी आवाज पहुंचेगी मुझ तक, तुम्हारे किस्से नहीं। मेरा सारा ध्यान तुम्हारे चेहरे को तकने में जो लगा होगा, तुम्हें नजर भर के इतने करीब से देखने का मौका आखिर कैसे छोड़ दूं। कुछ पल बाद मुझसे रहा नहीं जाएगा और मैं कसकर गले लग जाऊंगी तुम्हारे, बिना ड्राइवर की शर्म किए। पहले हिचकिचाओगे तुम, ये जानती हूं मैं, पर जैसे ही मेरा इत्र घुलेगा तुम्हारी सांसों में, तुम भूल जाओगे अपनी ही बनाई मर्यादा और समेट लोगे मुझे अपने भीतर। मगर ये तुम भी जानते हो और मैं भी, कि तुम्हें एयरपोर्ट पर रिसीव करने की उड़ान में बस अपने ख्यालों के शहर में भर सकती हूं। समाज के इतने दायरों में बंधे हैं हम कि तुम तक कुछ नहीं पहुंचा सकते, न फूल, न खाना, न खत। पर दायरे इंसान को बांध सकते हैं, प्रेम को नहीं, खासकर मुझ जैसे मेरे ही जिद्दी प्रेम को। पिछली बार जब मिले थे हम, तुम्हारा रुमाल रह गया था मेरे पास। उसी रुमाल पर अपना इत्र छिड़क कर भेज रही हूं तुम्हारे स्वागत के लिए। जिस पल उस रुमाल को खोलोगे, मेरी खुशबू लिपट जाएगी तुमसे और खींच लाएगी तुम्हें मेरे ख्यालों के शहर की ओर, जहां मैं हूं, तुम हो, और मेरी खुशबू से महकता हमारा अनंत असीमित प्रेम। मेरे शहर, तुम आओगे ना मेरी जान।